वीडियो पूरा देखना दोस्त। देख सकते हो ये बर्ड्स कितना उदास है। जो तू आग है, हाँ तो फिर मुझे जलने का शौक है। जलने 2 दिन पहले इसका घोंसला टूट गया था। मरने से कहीं चलो इसकी मदद करते हैं। हाँ तुझे खोने का खौफ है, खोने का खौफ। देख सकते हो ये कितना खुश हो गया। चाहिए मुझे, चाहे कहे इसे मेरा जुनून या फिर समझ में आया हो तो शेयर करना दोस्त।